अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपको अपने चैनल उस्मान ब्यूटी टिप्स में वेलकम करता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप सब अल्लाह ताला के फजल व करम से खैरियत से होंगे। दोस्तों, अगर आपको खांसी है, खांसी चाहे किसी भी किस्म की हो, पुरानी हो या नई हो, अक्सर खांसी अगर आपको ज़्यादा देर रहती है तो वो दमे की सूरत इख्तियार कर लेती है। दोस्तों, अगर आपको खांसी है या सीने की जकड़पन की शिकायत है, तो अगर खांसी और सीने जकड़ पुरानी हो जाए तो ये दमे की शक्ल इख्तियार कर जाती है और काफ़ी हद तक बिगड़ भी जाती है और इसके बहुत ज़्यादा नुकसान भी होते हैं और आपको बहुत ही परेशानी का सामना करना पड़ता है और आपको बहुत ज़्यादा इसके पैसे खर्च करने पड़ते हैं। आपको बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ जाता है इसके बारे में। तो पैसे वगैरह ये सब कुछ खर्च और उसके बाद आपको टेंशन, ज़हनी टेंशन भी रहती है कि ये किस तरह ख़त्म होगी, वो कहाँ से होगी। डॉक्टर बदल बदल के आप थक जाते हैं। तो आपको इसके बारे में आज इंशाल्लाह इस वीडियो में आपको बताऊंगा। मैं आज इस मर्ज़ का इसका घरेलू इलाज से जो तरीका है वो आपको बताऊंगा, जो बहुत ही आसान, कम खर्च और बहुत मुफीद है। आपने दोस्तों क्या करना है, एक या दो प्याज लेकर इनको आग पर भून लेना है और जब इसका बैरूनी हिस्सा, जो बाहर वाला हिस्सा है, वो जब जलकर बिल्कुल स्याह हो जाए, यानी बिल्कुल ही जल जाए, तो इसको तवे से उतार लें या आग से बाहर निकाल लें और जो ऊपर वाला छिलका है उसको आपने फेंक देना है। और प्याज के अंदरूनी हिस्से को, जो अंदर वाला प्याज का हिस्सा होता है, उसको खूब अच्छी तरह रगड़ें, मल में बिल्कुल बारीक कर लें इसको। और इसमें हम वज़न शहद मिला लें। हम वज़न शहद मिलाकर 1 चम्मच सुबह शाम मरीज़ को दें। इंशाल्लाह पहली खुराक में ही आपको जो खांसी है वो कम होना शुरू हो जाएगी। इस नुस्खे की पहली खुराक के इस्तेमाल से ही आपको आराम इंशाल्लाह आ जाएगा और खांसी भी कम हो जाएगी। और इसके मुसलसल तकरीबन 3-4 दिन या 1 हफ़्ता इस्तेमाल से आपकी जो मर्ज़ है वो इंशाल्लाह बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और आपको जो सीने की जकड़न है वो भी ख़त्म हो जाएगी। और आपने इस नुस्खे को तकरीबन 5-6 दिन या 1 हफ़्ता मुसलसल इस्तेमाल करना है और आपका जो भी खांसी और दमे वाला मसला होगा वो इंशाल्लाह हल हो जाएगा। और ये नुस्खा इंतहाई मुफीद और कारआमद है और कम खर्च भी है। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि उनका भी भला हो सके और वो आपको दुआएं दें।